देख सकते हैं कितना कचरा है यहाँ। ये ड्रेन ब्लॉक होने की वजह से पानी का जो रिसाव था वो धीरे धीरे हो रहा था। देख सकते हैं कितनी कचरा यहाँ पे वॉशिंग मशीन की ड्रेन पाइप में। और इसकी जो रबर है, रबर में भी बहुत कचरा था। तो इस कचरे को साफ करके इसका सलूशन किया जा सकता है।